ઉમરગામ તાલુકાના ડહેલી ગામ ખાતે આવેલ ટેક્સટાઇલ કંપની દ્વારા કેમિકલયુક્ત પાણી ખેતરોમાં છોડાતું હોવાનો અને તેને કારણે જમીન ખરાબ થતી હોવાના આક્ષેપ સ્થાનિક ગામ લોકોએ કર્યા છે તેમજ આ અંગે જીપીસીબીમાં ફરિયાદ કરતા જીપીસીબીની ટીમે પાણીના સેમ્પલ લઈ વડી કચેરીએ તપાસ માટે મોકલ્યા છે જોકે આ સમગ્ર આક્ષેપ અંગે સતલજ ટેક્સટાઇલ એન્ડ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ લિમિટેડના સંચાલકોએ ખુલાસો કરવા સાથે પ્રતિ આક્ષેપ કરતા જણાવ્યું હતું કે કંપની 22 વર્ષથી ગામ લોકોને રોજગારી આપવા સાથે ગામના વિકાસમાં પોતાનો સહયોગ આપી રહી છે પરંતુ ગામના જ કેટલાક લોકો પોતાના સ્વહિત સાધવા માટે કંપનીને બદનામ કરી રહ્યા છે કંપનીના મેનેજર પ્રદીપ શર્માએ જણાવ્યું હતું કે કંપનીમાં કર્મચારીઓના આરોગ્યની કાળજી લેતા મેડિકલ ઓફિસર ડૉક્ટર કેપી સિન્હાએ જણાવ્યું હતું કે બાવીસ વર્ષથી કાર્યરત કંપની પર્યાવરણ બાબતે કામદારોના કલ્યાણ બાબતે તેમજ ગામના વિકાસ માટે હંમેશા સતર્ક રહી છે અહીંયા અમને છે ને વીસ વર્ષ પહેલાથી છે ને આ પાણી ખરાબ છે આખું બરાબર કૂવા બોર કે બધું ખરાબ થઈ ગયેલું છે જીપીસીપી વાળા આવે છે કઈ કેટલી વાર કમ્પ્લેન્ટ આપી જીપીસીપી આવે અને કે કે પાણી નોર્મલ છે તમારું ને બધું સારું છે એવી રીતે એ લોકો છે કમસે કમ પાંચ થી દસ વાર એનું મારા પાસે છે એક રિપોર્ટ પણ છે એ મને આપેલું કે આ આ આ રિપોર્ટ છે છે અને પાણી સારું માટે તો આખું પાણી અહીંથી નીકળે છે અને ખનકામાંથી પેલા ખાડીમાં જઈને પડે છે બરાબર આખું વરસ નીકળે છે પાણી તો ને એ લોકો શરૂમાં પાણી છોડે છે પાણી છોડે કેમિકલ વાળું બધું પાણી એ લોકો શરૂમાં જ છોડે नमस्कार जी मेरा नाम प्रदीप शर्मा है और मैं यहाँ पे पिछले छह साल से अभी यूनिफेड काम कर रहा हूँ और इस कंपनी के लिए पिछले दो तीन दिन से काफ़ी मैं देख रहा हूँ समाचार तो में कि तो ये कंपनी पानी जो है प्राप्त करके बात कर रही है ये एक्टिविटी चल रही है तो मैं इसको एज ए सीनियर पर्सन होने के नाते तो मैं सिरे से नकारना चाहता हूँ क्योंकि ऐसा कुछ इधर है ही नहीं है क्योंकि ये कंपनी पिछले 22 साल से इस एरिया में एस्टेब्लिश है और पूरी कंपनी ने और पूरे ग्रुप ने क्योंकि हमारा ग्रुप है हमारी और भी कंपनियां जो है राजस्थान में हिमाचल में जम्मू में एक नाउंड ग्रुप है इसमें बहुत सारी एक्टिविटीज जो है पूरे इंडिया लेवल पे हम लोग सोशल पॉइंट ऑफ व्यू से हम करते रहते हैं तो मैं बात करूँ इस एरिए की तो ये कंपनी जब डेवेल्प हुई तो यहाँ के लोगों को रोजगार मिला अभी आज के डेट में कम से कम फिफ्टी परसेंट लोग जो है हमारे लोकल एरिया के गांव के नियर बाय एरिया के काम कर रहे हैं। तो अगर ये उन लोगों को रोजगार मिला इस कंपनी ने जो भी यहाँ यूनिट स्थापित किया उसकी वजह से उनको हर तरह की फैसिलिटी मिल रही है उनके क्षेत्र का विकास दुछा, हो रहा है जैसे कि अभी हम लोग इस एरिया में अगर कर बात करें तो हमने यहाँ पे स्कूल एक बना के दिया यहाँ पे पूरी रोड मेन रोड से कंपनी तक जो रोड आती है वो बना के दी यहाँ पे जो शमशान घाट है उसका पूरा रीडेवलपमेंट जो है उसने कंपनी ने हेल्प किया एक यहाँ पे रोटरी हॉस्पिटल है सरेगा में वहां पे हम लोगों ने किया सर एक्टिविटी में बहुत सारी रूम्स वगैरह में हेल्प किया है इसके अलावा और भी पंचायत भवन बना है उसमें कंपनी ने एक्टिविटी में काम किया है कंपनी का जो एक तो हर एरिया में एक गेट होता है उस गेट को बनाने में कंपनी ने हेल्प किया है इवन कोविड कोविड के दौरान पे लोगों को जो लोकल लोगों को राशन उनकी मेडिकल फैसिलिटी में हेल्प करना बहुत सारी एक्टिविटी में कंपनी हमेशा आगे होके तो खड़ी रही है तो मैं पिछले छह साल से यहाँ काम कर रहा हूँ तो जब Uh, कोई भी का छोटा सा भी इशू होता है तो इमीडिएटली हम उसको तो, uh, खड़े हो जाते हैं कि भाई uh, अपनी फैमिली है अपने घर के लोग हैं उनके साथ हम, हमारा एक बॉन्डिंग अच्छी है यहाँ के जो एम uh, एल है रमन भाई है यहाँ जो भी सरपंच हैं और एक्स सरपंच भी हैं अर्जुन भाई है। उनके साथ भी हमारे सबके साथ अच्छे रिलेशन uh, है और ऐसा नहीं कि गांव में हम लोग uh, बहुत सारी uh, किसी भी प्रकार की जो uh, कोई रिक्वायरमेंट है उनकी इवन बच्चे जो यहाँ काम कर रहे हैं उनकी कोई तो अगर पर्सनल कई बार निजी आती है किसी तरह का ये घर में प्रॉब्लम है तो हम लोग उसके साथ खड़े होते हैं इवन अगर बात करें अगर ये पानी की तो ये पानी में एक ईटीपी प्लांट है तो हमने फुल फ्लैश ईटीपी विद जीरो लीटर डिस्चार्ज अभी हम लोगों ने पूरा बनाया है एज पर दाइडलाइंस ऑफ जी और वो प्रॉपर फुल फ्लैश चल रहा है हमारा तो उसके हिसाब से वो टाइम टू टाइम जीपीसी भी, भी आके हमारे यहाँ पे सब चेक करते हैं सैंपल लेके जाते हैं और उसका जो रिजल्ट है और हम अपना आप, जितना भी आ, पर गाइडलाइन जो जीपीसीबी हम सब चीजें जो है थर्ड पार्टी से भी चेक कराते हैं उसका सारा रिकॉर्ड हमारे पास रहता है तो इस तरह की कोई नहीं है हम लोग और वही पानी जो है हमारे यहाँ पे अंदर कलोनी जैसे वर्कल कलोनी भी है साफ कलोनी भी है मैं भी साफ कलोनी में रहता हूँ तो मैं भी वहीं पे उसी बोरवेल का पानी जो है हम लोगों ने आरओ भी लगा रखा है और इवन हम लोगों ने गांव के लोगों के लिए भी जो आरओ लगाया है उससे पानी वो लेके जाते हैं वही लोग जो लोकल गांव के लोग हैं वो हमारे आर से पानी भर के अपने घर के लिए भी लेके जाते हैं स्कूल है, है पीछे उनको भी पानी जो है कंपनी देती है हमारी कंपनी के पीछे जो विलेज के लोग रहते हैं उनको भी पानी हमने डायरेक्ट लाइन दे के रखी हुई है वही से वो पानी पीते हैं तो वो सब जब इतने सालों से हम वही पानी पी रहे हैं हम वो पानी को यूज कर रहे हैं घर में कुकिंग में वही पानी यूज कर रहे हैं लोगों को तो ऐसा कोई शताब्दी दिखी नहीं है तो मैं यही कहना चाहूंगा कि एज ए कंपनी के प्रमुख अधिकारी होने के नाते ये कंपनी बहुत अच्छे तरीके से हर चीज को जो भी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए सस्टेनेबल पॉइंट ऑफ व्यू से एनवायरमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी भारत सरकार की जीपीसी की गुजरात सरकार की जो भी गाइडलाइंस है उसके हिसाब से हम हंड्रेड परसेंट फुल फ्लैच कर रहे हैं और उसमें हम लोगों को कोई कहीं पर भी हम लोग कंप्रोमाइज नहीं करते और मैं ये बेनती करना चाहूँगा यहाँ पे अपने निवासियों को अपने फैमिली मेंबर्स को कि अगर कोई किसी भी तरह का कोई आदमी इस तरह से अगर वो उनको कोई बरगलाता है वो अपने पर्सनल फेवर के लिए उनको यूज कर रहा है तो इस तरह से उनकी बातों में ना आते हुए जो लोग कंपनी में काम करते हैं उनको भी पता है कि पिछले साल से हम लोगों ने कितना डेवलपमेंट किया है कंपनी में भी किया है कंपनी के आजू बाजू भी, भी किया है तो मैं ये सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने काम पे सब लोग मिलकर भी तरक्की करें गांव की तरक्की करें देश की तरक्की तभी होगी थैंक यू थैंक यू सैंपल जो उन्होंने लिए हैं और सैंपल का जो उनका जो तो सिस्टम है उसके हिसाब से वो अपना साथ एक्टिविटी कर रहे हैं और मेरे को हंड्रेड परसेंट विश्वास है कि हमारे चीजें जो है सही निकलती आएगी इसमें देखिए कुछ लोग जो है जैसे अभी गुजरात में इलेक्शन हुए पिछले साल अभी यहाँ पे पंचायत के इलेक्शन भी होने वाले हैं तो कुछ लोग जो है उसमें अपनी जैसे बोलते हैं ना कि अपने आप को दावेदारी के रूप में भी कहीं ना कहीं जो है उस चीजों को इनकेश करने के लिए जैसे अनलॉन लोग हैं तो वो चाहते हैं कि हम लोग गाँव वालों को जो है अट्रैक्शन लें तो हो सकता है उस तरह के कुछ लोग जो है इन एक्टिविटीज में शामिल है और वो कहीं ना कहीं इन चीजों को जो है इन कैच करने के लिए कंपनी पे भी दबाव बनाने की कोशिश करते हैं इवन कुछ लोग तो पिछले एक साल में आए भी हैं ये दबाव बनाने के लिए पर हमारे जो कंपनी के रूल्स एंड रेगुलेशन है उसके हिसाब से हम लोग ऐसा किसी को पर्सनल फेवर नहीं कर सकते हम तो हमारी जो एसओपी हैं हम ग्रुप कंपनी है कार्पोरेट है तो हम तो उसी हिसाब से चलते हैं और जो हमारी गाइडलाइंस के हिसाब से जो सी एसर एक्टिविटीज कर रही है वो हम करते हैं टाइम टू करते हैं हर साल करते हैं नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में भी करने वाले हैं और भी जहाँ रिक्वायरमेंट होगी कंपनी अपने हिसाब से जो भी उनकी बजट के हिसाब से उनके साथ खड़ी रहेगी अमित सिंह राजपूत साथ प्रशांत पंचाल एस ट्वेंटी न्यूज उमरगाम